अगर आपको खांसी की शिकायत रहती है, चाहे खांसी कुछ दिन से हो, चाहे कितनी भी पुरानी खांसी क्यों ना हो, इससे परेशान हो चुके हैं, थक चुके हैं, इस वीडियो के अंदर मैं कैसा घरेलू जबरदस्त देसी नुस्खा बताऊंगा जिसके कुछ दिन इस्तेमाल करने से ही आपकी खांसी जाती रहेगी। आपकी खांसी को खत्म करने में काफी हेल्पफुल माना गया है, बहुत ही कारगर नुस्खा है। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर एम के बिलावत। चाहे खांसी काली हो, सूखी हो, मलगम वाली खांसी क्यों ना हो, या फिर फेफड़ों के अंदर जमी मलगम को भी यह नुस्खा ढीले कर बाहर निकाल कर फेंक देता है। बहुत ही अमेजिंग और पावरफुल होम रेमेडी है। इसका इस्तेमाल करना ना भूले। इसके लिए आपको 5 इंग्रेडिएंट की जरूरत है। नंबर 1 आपको लेने हैं ब्लैक पेपर यानी काली मिर्च। नंबर 2 आपको लेनी है सूखी अदरक। नंबर 3 आपको लेनी है मुलेठी। नंबर 4 आपको लेने हैं लौंग। नंबर 5 आपको लेना है छोटी इलायची। ब्लैक पेपर के अंदर ऐसे न्यूट्रिशन पाए जाते हैं जो आपकी गले के अंदर जमी मलगम को, फेफड़ों के अंदर जमी मलगम को बाहर निकालकर फेंकने की क्षमता अपने अंदर रखती है। अब जो मैंने आपके लिए जो इंग्रेडिएंट बताए हैं, इनके अंदर कुछ ऐसी प्रॉपर्टी मौजूद होती है जो आपके फेफड़ों की सूजन को खत्म करते हैं। इनके अंदर जमी मलगम को बाहर निकालने की क्षमता अपने अंदर रखते हैं। ये गले के इन्फेक्शन को खत्म करते हैं, फेफड़ों के इन्फेक्शन को खत्म करते हैं। बनाने का तरीका आप जान लें। बनाने की विधि ये है, आपको 5 काली मिर्च लेनी है, 1 इंच का अदरक का टुकड़ा लेना है, 5 लौंग लेने हैं, 5 आपको इलायची लेनी है और 1 इंच का मुलेठी का टुकड़ा लेना है। अब इनको 2 गिलास पानी के अंदर डालकर इनको पकाना है। इतना पकाना है जो पानी आधा रह जाए। जब पानी आधा रह जाए तो इसको उतार ले। इसमें 1 चम्मच देसी शहद मिलाकर गुनगुना जब ये हो जाए इसको पी लेना है। दोस्तों बहुत ही पावरफुल रेमेडी है। मैं कहता हूं कुछ दिन के इस्तेमाल करने के बाद आपके फेफड़े मजबूत होंगे, आपको पुरानी खांसी से निजात मिलेगी, आपको काली खांसी से निजात मिलेगी, आपको सूखी खांसी से निजात मिलेगी, आपके फेफड़ों के अंदर जो जमी मलगमगी उनसे भी निजात मिलेगी। आपके फेफड़ों की सूजन को बिल्कुल खत्म कर देते हैं, काम करने के लिए दोबारा उत्साहित करते हैं, आपकी इम्यूनिटी को मजबूत करते हैं, आपकी बॉडी को अंदरूनी ताकत पैदा करते हैं, नेचुरल तरीके से आपकी इम्यूनिटी को मजबूत करते हैं। अगर यह वीडियो आपको पसंद आई है तो इसको शेयर करना ना भूले, लाइक करें, कमेंट करें, उसको शेयर करना भी ना भूलें।